से दूसरे पास से नू, फिर बच्चा हो गया, फिर बच्चा फिर लग गया नवदीप पे, गायब हो गई। मतलब नवदीप तो एग्जिस्ट ही नहीं कर रही, यहाँ पे मदर एग्जिस्ट कर रही है, या फिर बेटी एग्जिस्ट कर रही है, या फिर ड्रग कंट्रोल ऑफिसर। थे फिर मन लग गया नहीं, मैंने अपने वास्ते भी थोड़ा सा टाइम कढ़ना या तो चाहिए। उत्थे थोड़ा सा इस वेले असी चंडीगढ़ विखे मौजूद हाँ, जिथे अज बहुत ही खुशी वाली गल है कि साढ़े पंजाब का नाम रोशन करने वाले मैडम नवदीप कौर जिन्ह ने सुपर इंडिया जिहड़ा मिसिज सुपर इंडिया सुपर नैशनल दी विच पहला नंबर हासिल किया जी। बहुत बहुत बधाई जी थानू। थैंक यू जी, थैंक यू। ते किवें लग रहा थानू? बहुत वधिया लग रहा है, क्योंकि हर बंदे दा एक सपना होंदा कि वो कदे इंडिया नू रिप्रेजेंट कर सके। मेरा भी सपना सीगा, इदां पूरा होना सी ऐ नहीं मैनू पता सीगा। एफर्ट रही थोड़ी इस वास्ते करने वास्ते? इहदे वास्ते मेन एफर्ट ते मैनू जो लगदा है, तुसीं अपने आप नू सच्ची जिद्दां दे तुसीं हैगे हो वो किद्दां प्रेजेंट कर पा रहे हो कि नहीं। आर्टिफिशियल नहीं बनना होंदा, जिद्दां तुसीं हो जे उद्दां ही अपने आप नू प्रेजेंट करोगे फिर ते तुहाडे जित्तण दे चांस बहुत होंदे, क्योंकि उहनां नू एक अच्छा इंसान चाहीदा है। ते तुसीं सच विच की करना चाहुंदे हो, की हैगे हो, उस चीज़ दा ब्यूटी पेजेंट ते बहुत ज़्यादा फर्क पैंदा है। आउटर ब्यूटी इन्नी मायने नहीं रखदी जिन्नी इनर ब्यूटी मायने रखदी। ਜੋਬ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਫਿਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ? ਜੋਬ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬਸ ਇਹ ਕਿ ਟਾਈਮ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਰਾਤ ਦੇ 11 ਵਜੇ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਦੇ 12 ਵਜੇ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਦੇ 5 ਵਜੇ ਉੱਠ ਕੇ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋਬ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਤੇ ਰੋਪੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਲੱਗਦਾ ਰੋਪ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੇ ਸੀ? ਜੀ ਜੀ ਜੀ, ਮੈਂ ਰੋਪੜ ਵੀ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤਿਆ ਜਿਹੜਾ ਕੰਟੈਸਟ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰੋਪੜ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋਇਆ ਨਾਲ? ਹਾਂ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਥੈਂਕ ਯੂ। ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਰੋਪੜ ਦੇ ਨਾਲ, ਮਤਲਬ ਮੇਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪਹਿਲੀ ਚੋਇਸ ਹੈ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਕਦੇ ਰੋਪੜ ਵਾਪਸ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇ। ਇੰਨੀ ਵਧੀਆ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਦੇ ਲੋਕ ਇੰਨੇ ਵਧੀਆ ਹੈ, ਤੇ ਆਫ ਕੋਰਸ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਜੀ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਹੈ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕਰਿਆ, ਕਿਤੇ ਭਾਗ ਲਿਆ ਸੀ? ਲੋਕਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਸਟੇਜ ਤੇ ਰਹਿਣ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੇ ਬਿਊਟੀ ਪੇਜੈਂਟ ਇਹਨੇ ਡਾਂਸ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋਰ ਬਥੇਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਫੀ ਇਨਾਮ ਜਿੱਤਦੇ ਆ ਰਹੇ UKG LKG ਤੋਂ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਟਰਾਈ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਮਤਲਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜੋਬ 'ਚ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਰੋਡੀਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਆਡੀਸ਼ਨ ਵੀ ਦਿੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਕੀਤਾ। ਮੁੰਬਈ 1 ਸਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ ਸੀਰੀਅਲ 'ਚ, ਬਟ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜੋਬ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀਗਾ। ਜਦੋਂ ਜੋਬ ਆਈ ਫਿਰ ਫੋਕਸ ਹੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ, ਫਿਰ ਬੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਬੱਚੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸ, ਫਿਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨਵਦੀਪ ਤੇ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਈ। ਮਤਲਬ ਨਵਦੀਪ ਤੇ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ, ਹਾਂ ਤੇ ਮਦਰ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਬੇਟੀ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਡਰਗ ਕੰਟਰੋਲ ਆਫਿਸਰ। ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਕੱਢਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਸੀਗਾ? ਜੀ ਜੀ ਜੀ, ਪੂਰੇ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਵਿੱਚ 8 ਸਟੇਟਸ ਸੀਗੀਆਂ, ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ ਮੈਂ ਫਸਟ ਸੀਗੀ, ਸੈਕਿੰਡ ਮਿਸਿਸ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰਾ ਸੀਗੀ, ਥਰਡ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਮਿਸਿਸ ਮੇਘਾਲਿਆ। ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਆ? ਮੇਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਐਕਚੁਅਲੀ ਬੇਸਿਕਲੀ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ 에어ਫੋਰਸ ਆਫਿਸਰ ਰਿਟਾਇਰਡ ਹੈਗੇ ਆ, ਮਦਰ ਟੀਚਰ ਹੈਗੇ ਆ। ਪਿਛੋਕੜ ਤੋਂ ਤੇ ਵੈਸੇ ਕਪੂਰਥਲੇ ਤੋਂ ਹੈ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ, ਲੇਕਿਨ ਆਫਕੋਰਸ 에어ਫੋਰਸ ਕਰਕੇ ਕਦੇ ਰਹਿਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੂਰੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਤੇ ਆਪਾਂ ਵੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜੋਬ ਮਿਲੀ ਗਈ ਨਾਲ? ਕੇਰਲਾ, ਰਾਜਸਥਾਨ, ਗੁਜਰਾਤ, ਮੇਘਾਲਿਆ, ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਘੁੰਮ ਲਿਆ ਆਪਾਂ ਇੰਡੀਆ ਦਾ। ਹਾਂਜੀ। ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਕੌਣ ਸੀਗੇ? ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਲਹਾਲ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮੰਮਾ ਪਾਪਾ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ, ਤੇ ਮੇਰਾ ਬੇਬੀ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਬ੍ਰਦਰ ਹੈਗਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ। ਆਫਕੋਰਸ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਜੋਬਸ ਦਾ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜੋਬ ਵਾਸਤੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਹੀ ਪੈਂਦਾ, ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਬਾਹਰ ਹੀ ਹੈ। ਕੀ ਸੁਪਨਾ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਇਹ ਬਣਨ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ? ਸੁਪਨਾ ਤੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹਰ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਕੁੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਦੇਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬਿਊਟੀ ਕੁਈਨ ਬਣ ਜਾਏ। ਹਰ ਉਹ ਇੱਕ ਕਰਾਊਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਪਾਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਮਿਲੇਗਾ। ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਬਟ ਰਿਅਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਕੀ, ਐਕਚੁਅਲੀ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਬਿਊਟੀ ਪੇਜੈਂਟ ਦਾ, ਉਹ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਝ ਆਉਂਦਾ। ਤੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪੈਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਉਸ ਪਾਸੇ, ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਇਨਫਲੂਐਂਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਤੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਆਫਕੋਰਸ ਫਿਟਨੈਸ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦੇ? ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਬੈਕਬੋਨ ਦੀ ਸਰਜਰੀ ਵੀ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੇ ਓਵਰਵੇਟ ਵੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਡਾਈਟ ਤੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਤੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਠਾਣ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਨਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਇੰਪੋਸੀਬਲ, ਆਈ ਐਮ ਪੋਸੀਬਲ, ਇੰਪੋਸੀਬਲ ਇਟਸੈਲਫ ਇਜ਼ ਆਈ ਐਮ ਪੋਸੀਬਲ। ਮੈਂ ਵੀ ਉਸੇ ਮੋਟੋ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਹੁਣ ਤੇ ਬੈਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਗਈ, ਹੁਣ ਕੀ ਕਰ ਲੇਂਗੀ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਸਟਰੋਂਗ ਕੀਤਾ, ਜਿਮ ਵੀ ਗਈ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ। ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਕਦੇ ਕਦੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬੈਕ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ, ਬਟ ਪਾਰਟ ਆਫ ਲਾਈਫ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੈਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਵਧ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਸ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਦੀ ਜੋਬ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਜੀ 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 ਜੀ, ਬੜੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਵਾਲੀ ਜੋਬ ਹੈ।
जी, ये बहुत ज्यादा जिम्मेवारी जॉब है। पंजाब का हाल बड़ा खराब हुआ है। ऐसे ही वैसे मैं कहना चाहूंगी, पंजाब नू ते वैसे बदनाम कर दिता गया, इदां दी गल नहीं हैगी है। ना ही मैं दूजे स्टेट्स ते कमेंट करना चाहूंगी, यही कहूंगी कि हाँ आपां सारे मिलके इस चीज तो बाहर निकलिए, इकट्ठे मिलके निकलिए। ब्लेम गेम करके आपां बाहर नहीं निकल सकते, सानू सारिया नू मिलके चलना पएगा, अगे वधना पएगा। सहयोग किवें दा, जिहड़े नाल तुहाडे होर भी सहयोग है किसे दा? सारे मतलब कंटेस्टेंट्स की गल कर रहे हो? हाँ जी, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स तो है, दिल्ली तो है, महाराष्ट्र, मेघालय, साउथ तो भी सीगे, एंड डिफरेंट स्टेट, आठ स्टेटा तो आई सी। आप इकट्ठे मिलके एक दूजे नाल अपनी परसनल लाइफ भी बहुत शेयर की, एक नवी फ्रेंडशिप पूरी दुनिया वास्ते, एंड पूरी लाइफ वास्ते कमाई है। मैं जोया मैम के साथ कमाया है मैं पूरी लाइफ वास्ते। हाँ वो तो एक मतलब बहुत ना, एक कहते ना नेचर, जे बंदा इंसान अंदरू बहुत सोहना है ना, ते वो दूजे बंदे नू हमेशा उदा दा बनाने की कोशिश करता है। वो मेरे मेंटर है, मैं मैम तो बहुत कुछ सीखा है। वो भी मिसेज यूनिवर्स दे विनर रहे हैं पिछले साल दे, ते उन्हां तो बेस्ट मेंटर मेरे वास्ते होर कौन हो सकता है। ये की सोचा की सपना था? मेरे सपने एक थे इंडिया नू जितना, इंडिया लेवल, इंडिया नू जदों रिप्रेजेंट करा इंटरनेशनल लेवल ते, ते इंडिया दा झंडा सब तो उत्ते होवे, इंडिया वास्ते क्राउन लेके आवां। अजे तक सिर्फ सरगम कौशल मैम, मॉडलिंग मतलब ए नॉट फुल फ्लैश, क्योंकि मेरी जड़ी है जॉब है मैं बहुत मेहनत ना लेती है, तो मैं इनू गवाना नहीं चाहवांगी, इस पासे ते मैं रवांगी, एंड साइड वाइज मैं जदों भी मौका मिलेगा मैं करन दी कोशिश करांगी, क्योंकि इहदे नाल मैनू एक स्टेज मिल गई है जिहदे नाल मैं बैटर कर सकदी अपनी लाइफ च जो भी करना चाहुंदी। बहुत बहुत धन्यवाद थोड़ा। प्यारे दर्शकों, इस मैडम नवदीप कौर जिहड़े कि ड्रग इंस्पैक्टर की जॉब के नाल नाल जिन्हां वल्लों अज इंडिया दा क्या पंजाब दा नाम रोशन कीता, धन्यवाद। हेलो एवरीवन, मेरा नाम जोया सराज शेख है। मैं मिसेज इंडिया सुपरनेशनल की फाउंडर चेयरपर्सन हूँ। ये था मिसेज इंडिया सुपरनेशनल का ब्यूटी पैजेंट। ये हम लोगों का 3 डेज का ब्यूटी पैजेंट होता है, जिसमें हम लोगों के नए अलग अलग शोज होते हैं, जिसमें लाइक हम लोगों का ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है, जिसमें हम लोग इंट्रोड्यूस करवाते हैं कि हम लोगों का प्रोग्राम क्या है। उसके बाद भी हम लोगों का एक वेलकम पार्टी करते हैं, जिसमें लड़कियाँ अपने को कलीग से इंटरेक्ट करती है, बिकॉज इसके साथ में मेरा मिस एंड मिसेज महाराष्ट्र का भी पेजेंट हुआ था, दोनों को हमने क्लब किया हुआ था। उसके बाद में हम लोगों का सेकेंड डे फोरम डे होता है, जो इम्पॉर्टेंट होता है सोशल कॉज को लेके, जिसमें हमने लड़कियों को वर्क फॉर विडोज, ये मेरे लिए इंस्पिरेशन है मेरी मदर से, कि मेरी, मैं जब 2 साल की थी तब मेरे फादर चले गए, तो मेरी मॉम ने कैसे हमको पाला, कैसे बड़ा किया, कितने उनको फेसेस करना पड़ा लोगों के बोलने का, लोग कितनी बातें करते क्या करते। तो मेरा बस वही है कि विडोज के लिए हम क्या कर सकते हैं, बिकॉज मेरा एक फाउंडेशन भी है, कारा फाउंडेशन, जिसमें मैं इसी चीज को चलाती हूँ। मैं उस पर, हम अंडर प्रिविलेज बच्चों के लिए काम करते हैं, वर्क फॉर विडोज के लिए, और ओल्ड एज के लिए हम लोग काम करते हैं, और स्पेशली एबल्ड बच्चों के लिए भी हम लोग काम करते हैं। तो इसमें फोरम डे में हम लोगों ने वर्क फॉर विडोज के लिए काम किया था, जिसमें चैरिटी अवार्ड भी हमने फिनाले पे रखा हुआ था, जिसकी विनर भी मिसेज इंडिया सुपरनेशनल की नवदीप कौर है, जिन्होंने अपने नाम पे चैरिटी अवार्ड भी कर रखा है। उसके बाद में हम लोगों का उसी दिन हम लोगों का सबटाइटल अवार्डिंग भी करते हैं, बिकॉज इतने सारे कंटेस्टेंट हैं, ऑफकोर्स जीतने में आखिरी दिन जब विनिंग की बात होगी तो 3 ही हमारे विनर्स होंगे, तो बाकी लोगों को ये नहीं लगना चाहिए, इसलिए हम लोग सबटाइटल अवार्डिंग करते हैं, जिसमें उनके पूरा जो हम लोग पहले से, जो हम लोग ने पर्सनल इंटरव्यू राउंड लिया हुआ है, उसमें जो हमने टैलेंट राउंड लिया हुआ है, उसमें हमने जो इंट्रोडक्शन राउंड लिया हुआ है, उसमें हम लोग पहले ये जज कर लेते हैं कि कौन सी लड़की क्या टाइटल पे जा सकती है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग सबटाइटल अवार्डिंग रखते हैं। और उसके बाद में फिनाले डे होता है, जिसमें फिनाले डे पे हम लोग, उसमें इंट्रोडक्शन राउंड होगा फिनाले डे पे, जिसमें हमारे सेलिब्रिटीज जूरी होती है, जिसमें इस बार हमारे साथ में इंटरनेशनल जूरी भी थी रशिया से, उसके बाद हमारे साथ में नेहा धुपिया और टेरेंस थे, मिसेस वर्ल्ड सरगम थी, चाहत दलाल थी, और भी एक्टर और एक्ट्रेस थे, समीर खान, सोनल नायक और आयुष खत्री, ये हमारे जूरी पैनल्स पे थे। तो ये कंपटीशन तो बहुत टफ था, बिकॉज सभी अपने आप में बहुत खूबसूरत और सभी अपने आप में टैलेंटेड थे, बट कहते हैं ना एट द एंड जो स्टेज पे दिखेगा वो सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। तो नेहा धुपिया और टेरेंस ने जब अपना रिजल्ट दिया क्वेश्चन आंसर राउंड में, तो ऑफकोर्स नवदीप उसमें सबसे हाई थी, तो हमको लगा कि नवदीप तो चकदे फट्टे है, तो बस पंजाब का नाम ऐसे ही नवदीप ने मिसेस इंडिया सुपरनेशनल के प्लेटफॉर्म पे रोशन कर लिया।